अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल सेल फॉर सेल पर आपको खुशामदीद। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर पहली मरतबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल के निशान को दबाकर आल को मुंतखब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, नोट फरमा लें, चैनल सेल फॉर सेल पर दिखाई जाने वाली तमाम वीडियोज़ मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों और वेबसाइटों से ली जाती हैं, लिहाजा लेन देन अपनी जिम्मेदारी पर करें। हम आपके किसी भी किस्म के लेन देन के जिम्मेदार नहीं हैं। और नाजरीन, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। शुक्रिया। मैसी फर्गूसन 240 मॉडल 2004, इंजन गियर हिस्सा ओके है, नंबर लगा हुआ है, सेल्फ स्टार्ट है, बाकी कंडीशन आपके सामने है। ट्रैक्टर की डिमांड वीडियो के आखिर में बताई जाएगी ताकि आप ट्रैक्टर की मुकम्मल कंडीशन देख लें। डिमांड 8 लाख है, मौका पर कुछ कमी बेशी हो जाएगी। राब्ता नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लोकेशन बहावल नगर है।